मुसलमान लड़कियों और औरतों, मैं तुमको कसम देता हूं कि तुम अपनी हया और हिजाब को उतारने पर कभी राजी मत होना। जान दे देना, लड़ पड़ना, कानूनी तमाम इक़दामात उठाना, लेकिन कभी बेपर्दगी को कबूल नहीं करना। पर्दा शराफत की अलामत है। पर्दा एक कीमती डायमंड होने की अलामत है। कीमती चीज ओपन में नहीं रखी जाती।